हेलो दोस्तों, क्या दोस्तों आपके भी फोन में से आवाज नहीं आती है या दोस्तों आपके फोन की आवाज कम हो गई है? तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं बिल्कुल ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप दोस्तों अपने फोन में जिस तरह से आपके फोन में शुरू में आया करती थी आवाज नए फोन पर, उसी तरह से दोबारा से आवाज आएगी। बस आपको आज की वीडियो ध्यान से देखनी है बिना स्किप किए हुए। आज की वीडियो में मैं आपको एक फोन की सेटिंग और एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको यदि आप अपने फोन में लगा देते हैं तो दोस्तों आपके फोन में से जहाँ पर आवाज धीमी आया करती थी या दोस्तों आवाज नहीं आया करती थी, वही आवाज अब दोस्तों आपकी डीजे के माफिक आएगी। ठीक है, वीडियो को आपको ध्यान से देखना है। यहाँ मैं आज की वीडियो में आपको एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिसको यदि आप अपने फोन में कर देते हैं तो दोस्तों आप देख पाएंगे आपकी फोन की आवाज वापस आ जाएगी। ठीक है, और साथ ही में यहाँ मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको यदि आप अपने फोन में लगा लेते हैं तो देख पाएंगे आपके फोन में से 101%, क्या दोस्तों आपने सही सुना, 101% आवाज बहुत तेज आएगी। ठीक है, चलिए चलते हैं स्क्रीन पर। स्क्रीन द्वारा मैं आपको बताता हूँ ऐसी कौन सी सेटिंग है और ऐसी कौन सी ट्रिक है जिसके बाद आपकी फोन की आवाज बहुत तेज हो जाएगी। चलिए चलते हैं स्क्रीन पर, आइए। दोस्तों यदि आपके फोन में आवाज नहीं आ रही है और आप दोस्तों काफी ज्यादा परेशान हैं कि हम दोस्तों अपने फोन को सर्विस सेंटर पर लेके जाएं या ना जाएं, तो दोस्तों मेरी राय मानिए, आपको दोस्तों सर्विस सेंटर पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको जो सेटिंग बताने वाला हूँ उन सेटिंग को आप यदि अपने फोन में लगा लेते हैं तो दोस्तों आप देख पाएंगे आपको कहीं भी सर्विस सेंटर पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी को भी रुपया देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप दोस्तों घर बैठे अपने फोन की आवाज को ठीक कर सकते हैं। ठीक है, बस आपको वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। ठीक है, अब चलते हैं वीडियो में। यहाँ पे दोस्तों आपको पहली सेटिंग करने के लिए अपने फ़ोन में यहाँ पे आपको आपके फ़ोन की सेटिंग वाली एप्लीकेशन खोल लेनी है। सेटिंग वाली एप्लीकेशन खोलने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है धीमे धीमे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी। किसी किसी के फ़ोन में दोस्तों एक्सेसिबिलिटी दे रहा होगा, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग आपको खोलनी है। ठीक है, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग खोलने के बाद यहाँ पे आपको नीचे मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी सेटिंग। ठीक है, यहाँ पे मेरा दोस्तों एक्सेसिबिलिटी सेटिंग मैंने खोल लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक सेटिंग करनी है जिसके बाद आपकी फ़ोन की आवाज़ दोबारा से आने लगेगी। यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा हियरिंग एक्सेसिबिलिटी। यहाँ पे आपको एक सेटिंग करनी है जो कि है ऑडियो एडजस्टमेंट में। ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट सेटिंग करनी है। यदि आपके फ़ोन में ये वाली सेटिंग ऑफ है तो दोस्तों आप समझ जाइए आपके फ़ोन में से आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आएगी। यहाँ दोस्तों यदि आप अपने फ़ोन की ये वाली सेटिंग ऑन कर देते हैं तो दोस्तों आप देख पाएंगे आपके फ़ोन की 80% तक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आपके फ़ोन के साउंड की। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको मोनो ऑडियो वाली सेटिंग को ऑन कर देना है। अक्सर यह सेटिंग दोस्तों आपके भी फ़ोन में बंद होगी, मेरे भी फ़ोन में बंद थी। ठीक है, यहाँ पे आपकी दोस्तों ये वाली सेटिंग ऑन हो चुकी है। अब दोस्तों आप अपने फ़ोन में किसी गाने को सुनकर देख सकते हैं आपके फ़ोन का साउंड काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया होगा। यहाँ पे दोस्तों आपका साउंड अभी भी इंक्रीज नहीं हुआ है तो दोस्तों क्या करना है आपको, अब दोस्तों आपको सेकंड ट्रिक की तरफ चलना है। यहाँ पे दोस्तों आपको सेकंड ट्रिक लगाने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर आना पड़ेगा। प्ले स्टोर पर आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा वॉल्यूम अप। ठीक है, वॉल्यूम अप सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन डाउन करनी है। यह एप्लीकेशन बिल्कुल दोस्तों ट्रस्टेड एप्लीकेशन है क्योंकि इस एप्लीकेशन का यूज दोस्तों मैं भी करता हूँ, अक्सर मैंने यूज किया हुआ है तभी आपके सामने प्रोवाइड कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है दोस्तों साउंड बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम। ठीक है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको दोस्तों ओपन कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपके सामने ये वाली एप्लीकेशन ओपन कर ली है। अब दोस्तों आपको बताता हूँ इस एप्लीकेशन में आपको सेटिंग कैसे करनी है। यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप दोस्तों एप्लीकेशन पर आएंगे वैसे ही आपसे दोस्तों आपके स्पीकर की कुछ परमिशंस मांगी जाएंगी। उनको दोस्तों अलाउ करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बड़े ध्यान से काम करना पड़ेगा। यदि आप दोस्तों वीडियो को ध्यान से नहीं देखेंगे तो दोस्तों आपका स्पीकर बिल्कुल ही बेकार हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों आपको सेटिंग नंबर बाई नंबर करनी पड़ेगी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको सेटिंग करने के लिए ऊपर दिया हुआ है तीन बिंदी पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक छोटा सा ऐड आएगा,
उस ऐड को दोस्तों स्किप करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एक सेटिंग करनी है जो भी है मैक्सिमम अलाउड बूस्टर सेटअप टू 60%। यहाँ पे दोस्तों आपको साफ साफ दिया हुआ है, यदि आप दोस्तों यहाँ पे आप अपनी सेटिंग को एप्लीकेशन में 60% से ऊपर जाते हैं तो आपके लिए खतरा हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक करना है, फिर आपको दोस्तों यहाँ पे 10% से लेकर 100% तक अपने फ़ोन के साउंड को बढ़ाने का मौका मिलता है। यहाँ पे दोस्तों मेरी राय मानिए, यहाँ पे आप दोस्तों 50% 60% से ऊपर मत जाना, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको 60% पे क्लिक कर ओके कर देना है, फिर आपको दोस्तों बैक करना है एक स्टेप, ठीक है। बैक करने के बाद आपके सामने एक ऐड आएगा छोटा सा, इसको दोस्तों कट कर देना है, ठीक है। कट करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको अब सेटिंग करनी है इम्पोर्टेंट वाली। यदि आप दोस्तों वीडियो को छोड़कर सीधा एप्लीकेशन को डाउन कर सेटिंग करने चले जाए तो आपकी फ़ोन की वॉल्यूम की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाएगी। यहाँ पे दोस्तों आपको धीमे धीमे से यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों ये गोल गोल चक्कर दे रहा है। यहाँ पे दोस्तों अभी आपका 0% पर सेट है। यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन पे ऐड आते रहते हैं, इसकी दोस्तों टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों जो भी ऐड आता है उसको दोस्तों आपको कट कर देना है। ऐड को कट करने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों जो ये 23% हो चुका था, यहाँ पे आपको दोस्तों 30% तक ले आना है, ठीक है। 30% पे लाने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों अब अपने फ़ोन में किसी भी गाने को चालू करना है, फिर उस गाने को सुनना है। यदि आपका वॉल्यूम फिर भी इंक्रीज नहीं होता है तब आपको दोस्तों यहाँ से 40% पर जाना है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था, यहाँ पे आपका दोस्तों जैसे जैसे आप दोस्तों 30% से ऊपर जाएंगे वैसे वैसे आपका दोस्तों यह साउंड लाल होता रहेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं देख रहा हूँ लाल हो रहा है, इसी तरह से लाल होता रहेगा। यहाँ पे दोस्तों मेरी राय मानिए, आपके फ़ोन में दोस्तों 30% पर 100% 101% साउंड इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको 30% से ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपके फ़ोन में फिर भी साउंड कम आता है या दोस्तों साउंड नहीं आता है तो आप दोस्तों 30% से 40% पर जा सकते हैं। यहाँ पे मेरा दोस्तों 30% पर साउंड बिल्कुल ठीक आने लगा था, इसलिए दोस्तों मैं ऊपर नहीं जाऊँगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको बता दिया है, आपको आपके गाने को सुनने के बाद इसको इंक्रीज करना है धीमे धीमे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको वीडियो में बिल्कुल प्रॉपर तरीके से समझा दिया है कि इस एप्लीकेशन का किस तरह से यूज करना है। तो यहाँ पे मैंने आपको जो सेटिंग बताई है, एक्सेसिबिलिटी में जाने के बाद मोनो ऑडियो को ऑन करना है। यहाँ से भी आपकी प्रॉब्लम दोस्तों 80% सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है किस तरह से आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को बिल्कुल ठीक करना है। साथ ही में यहाँ पे दोस्तों मैंने जो एप्लीकेशन आपको बताई है उस एप्लीकेशन का आपको दोस्तों ध्यान से प्रयोग करना है, ठीक है। वीडियो में जानकारी मैंने आपको सारी दे दी है। वीडियो में जानकारी आपको बढ़िया लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसी तरह की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में अक्सर आपके लिए लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों अब मैं चलता हूँ, हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए राधे राधे, जय श्री महाकाल।